फ्रेंड्स, मुझे ये कॉफ़ी मशीन बहुत पसंद आई और इसमें आप घर पे भी बना सकते हो ये, अगर ऐसी मशीन है। थोड़े कॉस्टली है डेफिनेटली। इसके अंदर कैपेचिनो बनानी है, एक्सप्रेसो बनानी है, क्या बनाना है इसको कमांड दो, ये अपने आप बनाता है। और सिर्फ मिल्क निकालना है या क्या करना है। और इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शंस हैं। मुझे तो बहुत पसंद आई है। मेरा सीरियसली मन है कि ये वाली कॉफ़ी मशीन मैं ले लूँ। और इसके अंदर पहले मैंने कैपेचिनो पी। एक्चुअली मैंने वहाँ पर ड्रेसेस भी बहुत बार चेंज की थी। कोई भी चूज़ कर सकते हैं, बन जाएगी। कैपुचिनो, अमेरिकानो, एस्प्रेसो, कैफे लाटे, ब्लैक कॉफ़ी, हॉट मिल्क, एनीथिंग। ये मतलब प्रोफेशनल है या हम लोग घर पे भी लगा सकते हैं? यूज़ करना बस एक बार आना चाहिए उसे क्या, क्योंकि इसमें और अपने सेट कर बना सकते हैं ना। अमेरिकानो जैसे में ऑप्शन नहीं है। फ्रेंड्स, कैपुचिनो तो बहुत ही टेस्टी थी और उसके बाद एस्प्रेसो भी टेस्टी है, बट वो ब्लैक ज़्यादा होती है और स्ट्रॉन्ग ज़्यादा होती है। उससे वो इसलिए कि आपको अगर जागे रहना है, नींद नहीं आनी चाहिए, तो वो बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, उससे बिल्कुल भी नींद नहीं आती है। ये मैंने कॉफ़ी ले ली है, अब इसके अंदर शुगर डाल दूँ। मैंने 3 डाले हैं। हमारा ये चैनल है, कुकिंग का चैनल है यहाँ पर, और यहाँ पे मेरा रॉयल स्टाइल ब्यूटी का चैनल है। आपके साथ है क्रिएटर। हमने बहुत सारी डिस्कशन करी है कि किस तरीके से सिनेमैटिक शॉट लेने हैं, सर से सीखा है, कितना कुछ सीखा है। मैडम को ये वाला कैमरा खरीदने की सजेशन देती है राम भाई ने। आप बताइए आपको हाँ जी कैसा है? ये सोनी का A6300 कैमरा है। आज यहाँ पे कैमरा बिक के रहेगा। सर मुझे गोप्रो बिकवा रहे एक मेरे हैं और पास- ये सर मुझे सोनी का बिकवा रहे हैं। सेकंड हैंड मार्केट खोल दिया इधर ही, यहीं पे अभी बेच के ही जाएंगे प्रोडक्ट सब। तो आपके चैनल है यहाँ पे मेरा चैनल का नाम है जिप ऑफ लाइफ। मेरे चैनल का नाम है से वॉट ट्रिपल ए इसलिए लगाया भाई ने, और हटा लेना चाहिए। मैं तो कह रहा हूँ इतना लंबा चैनल कभी सर्च नहीं करता है। Sometimes you want a bit more and sometimes a bit less. You can obviously फेस पे है। सो ये यूट्यूब का है प्रॉपर, बहुत अच्छा लग रहा है। वॉशरूम भी तो वॉशरूम में भी दर्शन करा देते हैं आपको। सो मेरे साथ ये मिताली है, इनका भी चैनल है प्रॉपर। सो अच्छा लग रहा है यहाँ पे भी। खाने का आराम में बनाया मैंने, अपना अपना ज़्यादा नहीं बनाया अभी। सो आ जाओ यहाँ पे पास में, आपको भी अभी लेंगे। नहीं सो फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत मज़ा आ रहा है और ये मैम मुझे बहुत प्यारी लग रही है। रिया नाम है इनके चैनल का, और ये मेरे ब्रदर है। और यहाँ पे इतना मज़ा आ रहा है, सब एक दूसरे के कंटेंट को समझ पा रहे हैं कि क्योंकि सभी का कंटेंट बिल्कुल अलग अलग है। हमारे साथ एक और मैम है, इनका भी दिखाती हूँ। ये फिजिक्स पढ़ाते हैं, किसी को फिजिक्स पढ़नी हो तो। इनका चैनल का नाम लीना गर्ग। सो बहुत मज़ा आ रहा है। आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, एंड आप बहुत अच्छी है, एंड शी इज़ सो नाइस, एंड आई एम फीलिंग सो हैप्पी नाउ दैट आपसे मिली, एंड आपके कंटेंट बहुत अमेजिंग है। मैं देखती हूँ आपकी चैनल, बहुत थैंक यू अच्छा सो लगा। मच। So guys, this guy just made our day. He was amazing. Just go and check his channel. मतलब मज़ा आ गया सही में। हम लोग सुबह से सोच रहे थे कुछ इंटरेस्टिंग करें और उन्होंने हमारा पूरा हम केवल बैग पिचिंग कर रहे थे तब से। अभी आपने मेरे दोनों हाथों का इस्तेमाल देखा। हाँ जी। अब आप देखेंगे मेरे सिंगल हाथ का। एक हाथ से सफाई। 2 points। वेट सो फ्रेंड्स, हम सब ने यहाँ पे बहुत ही मज़े करे, बहुत ही मज़े आए थे मैजिक शो पे। तो आप इनका चैनल गुरदीप सिंह बब्बर है, इनके चैनल पे जाके ये मैजिक शोज़ देख सकते हो, ठीक है। सो लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो गुरदीप सिंह बब्बर सर्च करके वहाँ पे भी मैजिक शोज़ आप देख सकते हैं।
शेड्स एज इन लेट्स सी, मान लो ये आपने किया है तो आपके पास यहाँ पे डार्क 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 होता जा रहा है, या आपके पास यहाँ पे स्ट्राइप्स बन रही हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारी भी क्लास चल रही थी वहाँ पर कि किस तरीके से वीडियोस बनाई जाती है और वो सब समझा रहे थे हमें। हम जा रहे हैं यहाँ से और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। पीछे से देखो कलरफुल स्टेयर्स है पूरी और पॉपअप दिल्ली। सो फाइनली बाय बोल रहे हैं हम यूट्यूब स्पेस में। तो यहाँ से एंट्री किया था हमने। सो फ्रेंड्स, अभी हम बाहर जा रहे हैं यहाँ से। फाइनली हमारा हो गया और हम आ रहे हैं। चलो, ये अभी लेके आ रहा है स्कूटर और मैं यहाँ पे खड़ी हूँ तब तक। सेल्फी ले, सेल्फी ले ले। जी फ्रेंड्स, चला रहे हैं हम स्कूटर। आपको दिखाते हैं नज़ारा। चक्कर लगा के हूँ इसका। इसको इस हाथ में पकड़ ले तो उस हाथ में पकड़ ले। हो गया। ठंडा हो रहा है। फ्रेंड्स, बहुत अच्छा लग रहा है। अभी हम यहाँ रुक के वीडियो बना रहे हैं। ये कितनी प्यारी बिल्डिंग्स है। इस साइड से आप देखोगे ना, ये बहुत ही पूरा नज़ारा बहुत अच्छा है यहाँ का।